बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम सीखेंगे वर्ड्स नेम, मतलब पक्षियों के नाम, हिंदी और इंग्लिश में। ये क्या है बच्चों? स्पैरो। स्पैरो मीन्स गोरैया। ये क्या है बच्चों? पिजन। पिजन मीन्स कबूतर। ये क्या है बच्चों? पैरट। पैरट मीन्स तोता। ये क्या है बच्चों? क्रो। क्रो मीन्स कौवा। ये क्या है बच्चों? हैन। हैन मीन्स मुर्गी। ये क्या है बच्चों? पिकॉक। पिकॉक मीन्स मोर। ये क्या है बच्चों? डक। डक मीन्स बतख। ये क्या है बच्चों? आउल। आउल मीन्स उल्लू। ये क्या है बच्चों? कीवी। कीवी को बच्चों हम हिंदी में भी कीवी ही बोलेंगे। ये क्या है बच्चों? एमू। एमू को हम हिंदी में भी एमू बोलेंगे। ये क्या है बच्चों? टर्की। टर्की को भी हम हिंदी में टर्की बोलेंगे। ये क्या है बच्चों? ईगल। ईगल मीन्स चील। ये क्या है बच्चों? स्वान। स्वान मीन्स हंस। ये क्या है बच्चों? हॉक। हॉक मीन्स बाज। ये क्या है बच्चों? ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय।